ઓપન ચેસ ટુર્નામેન્ટ યોજાઈ હતી જેમાં રાજ્ય સરકારના ખેલ મહાકુંભને પૂરક ગુજરાતની શ્રેષ્ઠ ચેસ પ્રતિભાઓએ તેમની પ્રદર્શન કર્યું હતું રિપોર્ટર હતી સમાચાર ડોટ વડોદરા मेंट ऑर्गेनाइज बाई बमेंट जो आयोजित की गई है आज बड़ोडा बिजनेस मैनेजमेंट एसोसिएशन की तरफ से आई थिंक ये स्पोर्ट्स ऐसा माध्यम है आई थिंक उसमें उस हमेशा मैं मानता हूँ जितना बच्चों को लोगों को स्पोर्ट्स खिलाओगे आई थिंक तंदुरुस्त रहोगे और मैं चाहता हूँ ऐसे इवेंट्स बहुत ही होने चाहिए पूरे देश भर में गुजरात में तो बहुत ज़्यादा मैं मानता हूँ क्योंकि स्पोर्ट्स एक्टिविटी होनी चाहिए अपने यहाँ स्पोर्ट्स एक्टिविटी बहुत कम है ज़्यादा क्रिकेट होता है पर मुझे लगता है सारे स्पोर्ट्स में होना चाहिए अभी अच्छे की टूर्नामेंट एक नहीं होनी चाहिए पचास होनी चाहिए यू ना तो हर एक कैटेगरी ग्रुप्स में होनी चाहिए अलग अलग इवेंट्स होने चाहिए सारे स्पोर्ट्स में टेनिस है आप कबड्डी है खो खो है सब जगह पे यू नो आप गोल्फ टूर्नामेंट है क्रिकेट में है आई थिंक वैसे टूर्नामेंट होते तो हमेशा एक देश वाइब्रेंट रहता है हमेशा यू नो आई ऑलवेज सी दैट आज कोई जीतता है आज जीत गुकेश जीत के आए तो पूरा इंडिया हिल गया है पूरा पूरा वर्ल्ड हिल गया है तो आई थिंक ऐसी चीज़ें होनी चाहिए नीरज चोपड़ा जब गोल्ड जीते तभी पूरा भारत हिल गया था तो आई थिंक ऐसी बातें और होनी चाहिए हर पूरे दिन कुछ नया नया कुछ न्यूज़ आनी चाहिए स्पोर्ट्स के लिए तो ऐसे मुझे लगता है जितना ज़्यादा टूर्नामेंट करेंगे आज अगली अगली पीढ़ी आने वाली है वो आगे बढ़ेंगे अपना देश का नाम रोशन करेंगे अपना सिटी का नाम रोशन करेंगे तो मैं हमेशा मानता हूँ स्पोर्ट्स ऐसा एक मीडिया में कि उसमें और ध्यान देना चाहिए हम लोगों को सबको ऐसा नहीं कि कोई एक ही जन इवेंट ऑर्गेनाइज करे जितने भी करे कोई भी करे एजुके स्कूल्स में भी होना चाहिए कॉलेज में भी होना चाहिए सो so, हर एरिया में डिस्ट्रिक्स में यू नो छोटे छोटे डिस्ट्रिक्स में बड़े सिटीज में भी होना चाहिए मैं ऐसा मानता हूँ नमस्कार मुझे बहुत ही खुशी है कि बड़ोड़ा मैनेजमेंट एसोसिएशन की तरफ से ये चेस टूर्नामेंट का आयोजन किया गया है मेरे दोनों साथी श्री मनोज डॉक्टर मनोज शुक्ला जी और तारक छाया जी वो कोचर है और हमने बहुत मेहनत की है और ये पहली बार बड़ोड़ा मैनेजमेंट एसोसिएशन के बैनर में ये हो रहा है बड़ोड़ा मैनेजमेंट एसोसिएशन 66 ईयर ओल्ड संस्था है और हमने ये पहली बार सिर्फ मैनेजमेंट की बात नहीं करते हुए स्पोर्ट्स की भी बात की है और हम सब जानते हैं कि चेस और मैनेजमेंट एक साथ जाता है जैसे हम मैनेजमेंट में अपनी स्ट्रैटी प्लानिंग फोकस नेक्स्ट मूव ये सब बिजनेस में सोचते हैं वैसे ही चेस में भी हम फोकस रहते हैं नेक्स्ट स्टेप सोचते हैं सामने वाला क्या सोचेगा क्या स्टेप लेगा ये सब एक साथ चलता है इसीलिए हमारे डॉक्टर मनोज जी मनोज शुक्ला जी और तारक जी का यह प्रस्ताव था कि सर हम मैनेजमेंट एसोसिएशन की ट्रेनिंग तो सालों से करते आ रहे हैं इस बार स्पोर्ट्स का भी कुछ करना चाहिए और स्पोर्ट्स का आयोजन किया गया है बहुत बहुत धन्यवाद अभी ये तो विश्व की रिक्वायरमेंट है सर और सरकार सरकार की तरफ से कर रही है मगर हम एन जी ओ बड़ोड़ा मैनेजमेंट एसोसिएशन ने भी इसमें पहल ली है और हम ये चाहते हैं कि हम एक प्लेटफॉर्म क्रिएट करें जहाँ पे गवर्नमेंट मैंने uh, जो मैन्युफैक्चरर है वो जो इंस्टॉलर है वो जो लॉ के लोग हैं जो अमर दवे जी हैं जो सुप्रीम कोर्ट के सीनियर काउंसिल हैं वो भी आ रहे हैं यानी सबको एजुकेट किया जाए कि एक्चुअली ग्रीन एनर्जी रिन्यूएबल एनर्जी सोलर एनर्जी विंड एनर्जी क्या है और इससे क्या फ़ायदे होते हैं देश को क्या फ़ायदा होता है और कैसे की जाए आ, હમણાં જ સમગ્ર વિશ્વમાં ભારતનું નામ રોશન કરનાર એવા ગુકેશ કે જેમણે ભારતની અંદર ચેસ માટેની જે રૂચિ છે અને ચેસની અંદર ભારતનું જે પ્રભુત્વ છે એને સાબિત કરીને બતાવ્યું અને આજે ખૂબ જ સુંદર એવી ઓપન ચેસ ટુર્નામેન્ટ આજે બરોડા મેનેજમેન્ટ એસોસિએશનના માધ્યમથી આજે અહીં યોજવામાં આવી જેમાં ત્રણ ચાર વર્ષથી લઈ અને વડીલ સુધી તમામ એજ ગ્રુપના લોકો રમતવીરો અહીં ચેસની રમત માણી રહ્યા છે હું જ્યારે કહું છું કે રમત માણી રહ્યા છે કારણ કે ચેસ રમવું એ પણ પોતાનામાં એક સારામાં સારી એક એક રુચિનો વિષય છે અને આજે વડોદરાની અંદર આટલા બધા સારા સારા ચેસના રમતવીરો હાજર છે એ જાણીને પણ મને ખૂબ આનંદ થયો અને સાથે બરોડા મેનેજમેન્ટ એસોસિએશનનું આજે એન્યુઅલ મેનેજમેન્ટ કન્વેન્શન કે જે ગ્રીન એનર્જી અને સસ્ટેનેબિલિટીના થીમ ઉપર આ કન્વેન્શન યોજવામાં આવી રહ્યું છે હાલનો જે સમય છે આપણે કોરોના પછી આપણે જોયું કે લોકો ફરી એકવાર શહેરીકરણથી ફરી ગ્રામીણ તરફ આગળ વધી રહ્યા છે ઓક્સિજન માટેના જે આપણે વલખા મારી રહ્યા હતા એ એટલે કારણ કે વૃક્ષોનું નિકંદન વધારે પ્રમાણમાં થઈ રહ્યું છે અને એનર્જી કોઈપણ પ્રકારની હોય પછી એ રિન્યુએબલ હોય કે નોન રિન્યુએબલ હોય એ આપણા માટે ખૂબ જ અગત્યની હોય છે આ જ થીમને ચરિતાર્થ કરતું ગ્રીન એનર્જી પરનું આજે એન્યુઅલ મેનેજમેન્ટ કન્વેન્શનના કાર્યક્રમમાં પણ આજે હું હાજર રહ્યો છું